उसने ग्रीस और सड़ी हुई खाने की चीजें निकाली, जिससे पाइप साफ हो गया, लेकिन रेस्टोरेंट ने पैसे देने से इनकार कर दिया और कहते हुए कि यह बहुत महंगा है। तो अगली सुबह वह एक गुब्बारे के साथ वापस आया। उसने उसे ग्रीस ट्रैप में डालकर फुला दिया, जिससे पाइप बंद हो गया और इससे रसोई में गंदा पानी भर जाता। उसने उन्हें बताया कि जब तक वे 1 घंटे के भीतर उसे पैसे नहीं देंगे वह उसे नहीं निकालेगा। कोई विकल्प न बचने पर मालिकों ने पैसे दिए और प्लम्बर ने गुब्बारा हटा दिया।